ये लड़का अपने मोबाइल पर एक वीडियो दे दे जिसमें दिखाया जाता है कि एक कार्ड के बने बॉक्स से जब कार्ड को हटाया जाता है तो उसमें से एक खूबसूरत चीज़ निकलती है। इसको यकीन नहीं आता, इसीलिए ये लड़का उस चीज़ को ऑर्डर करता है। ऑर्डर करने के बाद उसे अनबॉक्सिंग करता है, फिर कार्ड को हटाता है। कार्ड को हटाने के बाद जो चीज़ निकलती है दोस्तों, ये चीज़ देखकर आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। लेकिन उससे पहले चैनल को करो सब्सक्राइब, लाइक एंड कमेंट। का आपने क्या चीज़ गज़ब यार।